सो यू मस्ट बी वंडरिंग कि मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ। मैं अभी आया हुआ हूँ बजाज सर्विस सेंटर, और बजाज सर्विस सेंटर में आने का रीज़न ये है कि मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ एक लॉन्ग राइड के लिए, और मेरे को अपनी गाड़ी में कुछ चेंजेस करने हैं। लाइक मेरे को सर्विस करना है। मेरे जैसे चेन बहुत ढीली हो गई थी तो चेन ठीक कराना है, फिर उसके बाद ब्रेक पैड चेंज कराना है, और कुछ माइन्यूट चेंजेस है। सो गाइस, वेलकम टू द चैनल, और आप देख रहे हैं फिट राइडर शुक्ला। सो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी रिगार्डिंग ट्रैवलिंग, रिगार्डिंग फिटनेस। बड़ी दिनों से फिटनेस की वीडियोस नहीं आ रही है क्योंकि थोड़ा सा मैं इन्वॉल्व हूँ पूरी तरह से ट्रैवलिंग में, बिकॉज अभी बहुत ज़्यादा टाइट स्केड्यूल है। सो मैं ट्रैवलिंग की वीडियोस में ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, और आई एम ट्राइंग टू कवर लॉट ऑफ प्लेसेस। सो बात ये है कि जब भी आप निकल रहे हो लॉन्ग राइड पे तो बाइक को सर्विस कराना पड़ता है। और अभी तक वैसे मैंने डिसाइड नहीं किया कि मैं कहाँ जाने वाला हूँ, बट आई एम श्योर मैं निकल रहा हूँ। जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे मैं शायद रोड पे होऊंगा। तो अगर आपने मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लो, नीचे लिंक मिल जाएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सो दैट आपको ऑल दी अपडेट्स मिलती रहे। ओके गाइज, सो अभी और एक बात ये है कि अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि जल्दी दिखाऊंगा क्योंकि मैं बोर नहीं करना है, आपको एंटरटेन करना है। सो गाइज, लेट्स गो। और अभी जल्दी मेरे को गाड़ी का अपना जो कुछ चेंजेस है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद और क्या क्या प्रिपेयर कर रहा हूँ लॉन्ग राइड के लिए वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। लेट्स गो नाउ। Changing my rear brake pads, and I will be tightening my chain. Chain has really gone loose. See, it keeps on making noise. Wash has been done. Wash हो गई है बाइक. So I have changed my brake pad after 10,000 kilometers. But I should have taken up to 2,000 more kilometers, but still I don't want to take chance. So I'm done with the brake pad change. So brake pad का cost है 228 rupees, and then ये Dominar के brake pad का cost है. Then they have charged me for washing 110 rupees, and brake shoe pad and cleaning and replacement service charge 66 rupees. Overall 405 रुपीज़। सो पिछले कुछ दिनों से कलकत्ता में बारिश बहुत हो रही थी, और आज सडनली सूरज देवता फुल प्रकोप में है, और धूप इतनी ज़्यादा है कि मुझे सनग्लासेस पहनने पड़ रहे हैं। सो अभी मैं यहाँ क्यों आया हूँ, क्योंकि बसंती का सारा केयर तो ख़त्म हो गया। मैंने जो करना था बाइक में, जो चेंजेस करने थे वो मैंने कर दिया, बट अभी पीछे जो सामान दिख रहा है वो मेरा खुद का केयर है, क्योंकि सेफ्टी फर्स्ट। जब भी आप राइड कर रहे हो सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। सो अभी मैं आपको बताऊंगा कि बेसिक क्या क्या चीज़ें आप ले जा सकते हो सेफ्टी पर्पज़ के लिए। एक्स्ट्रा जो आप ले जाना चाहते हो वो आपके ऊपर है, वो सारी चीज़ें मैं बता दूंगा। साथ ही साथ इन सारी चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये सब करने से पहले कोई भी व्लॉग पूरा नहीं है किसके बिना, टाइम लैप्स के बिना। सो टाइम लैप्स देखिए, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं क्या क्या कैरी कर रहा हूँ। चलो टाइम लैप्स देखो। सो ये सारी चीज़ें मैंने ली है अमेज़न से, बाइकर स्ट्रीट से, और कई अदर शॉप से। सो मैं एक एक करके आपको सब बताता हूँ कि मैंने क्या क्या कैरी कर रहा हूँ यहाँ पे अपनी राइड पे, अपनी लॉन्ग राइड पे। सो सबसे पहले मैं कैरी कर रहा हूँ एमटी का हेलमेट, जिसमें लगा हुआ है मेरा SJ6 SJ कैम। अच्छा कैमरा है, मींस बजट कैमरा, एक्शन कैमरा बहुत अच्छा है। देन दिस इज राइनॉक्स का ग्रैब टेल बैग। सो ये सैडल बैग नहीं है, ये ग्रैब टेल बैग है, जो
आपको पिलियन सीट के ऊपर लगता है। और दूसरी चीज़ है कि ये मैंने अमेजन से लिया है, और ये है जूस का जाइफर जैकेट, ये भी मैंने अमेजन से लिया है। अगर आप चाहते हो कि मैं इसका रिव्यू बनाऊं किसी भी प्रोडक्ट का, तो मुझे कमेंट करके बता देना नीचे कि हाँ रिव्यू बना दो, वो भी मैं बनाऊंगा जब मैं यूज़ कर चुका हूँगा। सो ये मैं अपने लॉन्ग राइड पे जूस का ये जैकेट भी यूज़ करूँगा। और साथ ही साथ ये है मेरा टैंक बैग, जो मुझे मिस्टर जे, मेरे दोस्त जयदीप ने दिया है। थैंक्स जयदीप फॉर दिस। और उसके साथ ये राइनॉक्स का टैंक बैग है। उसके साथ ये LS2 का नी गार्ड, जो मैंने बाइकर स्ट्रीट से लिया है। और बाइकर स्ट्रीट चेक कर सकते हो, नियर बाई शॉप इन कैलकाटा, बहुत ही अच्छी दुकान है। उसके साथ ये बानाक्लावा है, ये हेडफोन है, और ये है वूर्थ का एडिटिव, पेट्रोल एडिटिव, जो आपकी बाइक को इम्प्रूव करता है इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस, इन टर्म्स ऑफ माइलेज, एंड बहुत अच्छी चीज़ है जो बताया गया है मुझे। ये भी मैंने बाइकर स्ट्रीट से लिया है। सो अभी मैं यूज़ करूँगा, उसके बाद पता चलेगा कि ये कैसा है और इसका परफॉर्मेंस कैसा है। सो ये 3 मैं कैरी कर रहा हूँ। साथ में मेरे पास मोतुल का चेन लूब है, जो कि ख़त्म होने वाला है। इसके कारण मैंने वूर्थ का और एक चेन लूब एंड चेन स्प्रे ये भी लिया है मैंने बाइकर स्ट्रीट से ही, और ये रिकमेंड किया है मुझे अनिल भैया ने। सो अनिल भैया थैंक यू। और ये सारी चीज़ें वूर्थ की, ये दोनों चीज़ें उन्होंने ही रिकमेंड की है। सो अब यूज़ करूँगा, समझ में आएगा, पता चलेगा तो मैं बताऊँगा। और अगर इनके बारे में भी कुछ जानना है आपको, आप नीचे कमेंट करके बता दो, तो मैं बाइकर स्ट्रीट पे जाके अनिल भैया के साथ मिलके एक पर्टिकुलर व्लॉग बना दूंगा इससे रिलेटेड। और साथ ही साथ जो है मैंने ये ट्राईपॉड कैरी कर रहा हूँ। ये यूंगतांग का ट्राईपॉड है, पावर बैंक है इंटेक्स का, और ये मेरा चार्जर है SJ कैम का, और ये है ट्राईपॉड, और ये है माउंट्स, और ये ग्लव्स हिसाब से। तो बेसिक ये सारी चीज़ें आपको सेफ्टी गेयर्स के नाम पे कैरी करना चाहिए। सो अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख ही लिया है तो लाइक कर देना, शेयर करना, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और मुझे कमेंट करके जिस भी पर्टिकुलर चीज़ के बारे में आप चाहते हो कि मैं रिव्यू बनाऊं, तो बताना मुझे। और अच्छा कोशिश करता हूं अपनी राइड्स की और कुछ अच्छी वीडियोस आपके साथ शेयर करूं, सो जहां पे मैं आपको भी बता सकूं कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा किस राइड में, किस जगह पे। सो बाकी आपके ऊपर है, भाई को सपोर्ट करना आपके ऊपर है। थैंक यू एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग द चैनल। एंड बाकी सब बढ़िया है, एंजॉय करो, enjoy your life, stay healthy, stay safe.